हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ये गाड़ी है हुंडई सोनाटा 2012 मॉडल गाड़ी है। गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। कस्टमर की कंप्लेंट है कि पहले इसके जो इंजन में आवाज़ थी थोड़ी सी, वो मैंने रिपेयरिंग करवाई है उसकी आवाज़, ठीक है। उसके बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। और दूसरी वर्कशॉप से मेरे पास गाड़ी आई है, हमारा दोस्त है, उसने मेरे पास गाड़ी भेजी है। उसने दूसरा कंप्यूटर भी मंगवाया इसका। किसी ने बताया से कंप्यूटर ख़राब हो सकता है, तो कंप्यूटर भी लगाया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, ठीक है। इसको मैं स्कैन कर रहा हूँ तो कोई कोड नहीं आ रहा है इसके अंदर में, ठीक है। और इसकी लाइट, जो इंजन की लाइट जो है वो ब्लिंक कर रही है। देख रहे हो आप, ये इसकी इंजन की लाइट ब्लिंक कर रही है। और क्या बोलते हैं, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, बस सेल्फ ले रही है, ठीक है। ये सब आप अच्छे जानते हो। जब तो कोई गाड़ी आती है जो स्टार्ट ना हो रही हो, तो आप क्या चेक करते हो, उसको क्रैंक शिफ्ट काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और उसके जो कोयल है उसमें स्पार्क आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका थोड़ा सिस्टम अलग है। अगर कैम शिफ्ट काम कर रहा है, वो सॉरी क्रैंक शिफ्ट काम कर रहा है और कैम शिफ्ट काम नहीं कर रहा है, तो ये तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। यानी क्रैंक तो अपना वर्क कर रहा है, कैम्प नहीं वर्क कर रहा है, तो तब ये गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। चलते हैं गाड़ी के बाहर। मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा आपका। इसका डायरेक्ट मैं चेक करूँगा क्रैंक शिफ्ट सेंसर में करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कस्टमर ने बोला है, मैंने सर क्रैंक शिफ्ट सेंसर भी नया डाल दिया है। मैं उसकी वायरिंग चेक करूँगा, उसमें करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो आप साथ शेयर करूँगा उसमें कहाँ प्रॉब्लम है। जैसे कंप्यूटर चेंज कर दिया था, कंप्यूटर भी, इसका फ्यूज बॉक्स है, इसमें कवर नहीं लगा हुआ पहले से, ठीक है। ये सेंसर है क्रैंक शिफ्ट का। इसकी ये वायरिंग है, इसमें आएगा प्लस, इसमें ग्रीन में आएगा ग्राउंड, इसमें आएगा 5 वोल्ट। जो ब्लैक वायर है, ये वायर इसकी प्लस की है, ठीक है। एक बार चेक करते हैं करंट प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। गाड़ी की चाबी मैंने ऑन कर रखी है। ये ब्लैक वायर है, इसे प्लस नहीं आ रहा। ये ग्रीन वायर है, इसमें ग्राउंड आ रहा है, और इस अगली वायर में 5 वोल्ट आ रहे हैं। तो जो ये है वायर ब्लैक कलर की, से प्लस नहीं आ रहा है, ठीक है। इसमें 12 वोल्टेज नहीं आ रहे हैं। 12 वोल्टेज कहाँ था आते हैं, ECM से और फ्यूज से। इसमें एक फ्यूज होता है, अब कवर नहीं लगा हुआ, चेक कैसे करें। तो मुझे तो पता है कहाँ से आता है, मैं आप लोगों को बताता हूँ। 1 2 3 4 5, ये 5 नंबर का फ्यूज़ देख रहे हो, 15 नंबर का ये वाला फ्यूज़ यहाँ से आता है। इसको निकाल कर चेक करता हूँ मैं भी। 1 2 3 4 5, ये फ्यूज़ है, ठीक है, 15 नंबर का। इसे चेक करते हैं। ये फ्यूज़ ख़राब है इसका। हाँ, ये फ्यूज़ ख़राब है। दूसरा फ्यूज़ लगाते हैं इसमें, ठीक है। ये वाला फ्यूज़ ध्यान से देखना, 15 नंबर का मैंने इसमें फ्यूज़ लगाया, वैसे ये स्पेयर के लिए लगाया, चेक करने के लिए बस, ठीक है। 7 नंबर का ये चेक करते हैं, प्लस आया कि नहीं आया। क्रैंक शिफ्ट सेंसर प्लस आया कि नहीं आया, चेक करते हैं। गाड़ी की चाबी होनी है। ये देखो 12 वोल्ट आ गए इसमें ग्राउंड आ गया, सिर्फ 5 वोल्ट आ गए। इंशाल्लाह बारिश स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अभी सॉकेट लगाते हैं और देखते हैं। मैंने सॉकेट लगा दिया है, ये रहा। चलते हैं गाड़ी के अंदर। चाबी ऑन करते हैं। लाइट इंजन सही हो गई है, ब्लिंक नहीं कर रही है अब। गाड़ी करते हैं स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हो गई, आप लोग देख सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। अब आप समझ गए होंगे इससे कहाँ फॉल्ट था। मैं एक बार आपको फिर दिखा दूँ। इसका ये फ्यूज़ ख़राब था, ठीक है।
गाड़ी स्टार्ट हो गई है। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। कुछ पूछना पूछ सकते हैं। पता होना चाहिए इंसान को कौन सी गाड़ी में कौन से सेंसर में कौन सा करंट आता है, तो आदमी कोई से भी काम कर सकता है, कोई मुश्किल नहीं है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें और हमें दुआ में याद रखें।